मुझे लगता है लोग समझते हैं कि मुंबई की बारिश कितनी डरावनी हो सकती है। यार, ये बारिश तो बस पानी नहीं लाती, डर और तकलीफ भी साथ लाती है। घरों में घुस जाती है, रास्ते बंद कर देती है, जिंदगी ही रोक देती है। पानी धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है, पूरा शहर पानी में डूब जाता है, वाटर लॉक बन जाता है। हर साल तो सड़कों पर नावें चलानी पड़ती हैं, स्कूल बंद, ऑफिस जाना सब सपना बन जाता है। ये थोड़ी देर की बात नहीं है, ये तो हमारी जिंदगी है। हमें तैयार रहना होगा, एक साथ मिलकर खड़ा होना होगा। मुंबई की बारिश ये इम्तिहान है और हमें पास होना ही होगा, क्योंकि ये पानी नहीं, हमारी जिंदगी